वापरतो असं. हॅलो हॅलो गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, एम आय ऑडिबल प्रॉपरली? आवाज आ रही है ढंग से सबको? ओके आई एम जस्ट कन्फर्मिंग व्हाट वी हैव कंप्लीटेड इन लास्ट टू लेक्चर्स. वी सॉल्व्ड ऑल द बेसिक प्रॉब्लम्स ऑन अकाउंटिंग ऑफ हायर परचेस एंड इंस्टॉलमेंट ट्रांजैक्शंस, इंक्लूडिंग इंटरेस्ट सस्पेंस मेथड. हम लोगों ने इंटरेस्ट सस्पेंस मेथड भी कंप्लीट कर लिया है. जैसे कि मैंने आपको बताया था परसों के लेक्चर में, दो दिन पहले के मंडे के लेक्चर में, कि इंटरेस्ट सस्पेंस मेथड कोई ऐसे इंस्टॉलमेंट मेथड के लिए है ऐसा नहीं है, कहीं पे भी ऐसा लिखा नहीं है, ना ऐसा कुछ रूल है. बट नॉर्मली इन ICAI स्टडी मटेरियल व्हाट ICAI हैज़ डन इज व्हेन इट इज़ इंस्टॉलमेंट परचेस दे हैव यूज्ड इंटरेस्ट सस्पेंस मेथड. For higher purchase, they have gone for traditional method, the interest which we discussed earlier. But there is no such as such rule that for installment interest suspense method and for higher purchase the traditional method. No, not at all. Any method can be used under any system. But usually, you will see, if you see the past examination problems also, if the question is asked on installment method, then interest suspense account is asked. Okay, so if specifically interest suspense account is asked in the problem, then solve it by that method. Otherwise, you can go for our traditional method. Okay. हाँ, तो हम लोगों ने basic problems सारे complete कर दिए और basic problems के साथ साथ हम लोगों ने even interest suspense account method भी complete किया है. कल even अस्मिता बबीता वाला problem solve हुआ है. अस्मिता बबीता वाला problem was on sale and lease back. मतलब वो ही एसेट जिससे खरीदा उसी को वापस रेंट पे दिया, तो वो भी प्रॉब्लम हमने कल सॉल्व किया अस्मिता बबीता वाला. एंड नाउ वी आर ऑन द लास्ट पार्ट ऑफ दिस टॉपिक एंड दैट इज रीपजेशन ऑफ गुड्स. आई वांट ऑल ऑफ यू टू राइट डाउन द हेडिंग रीपजेशन ऑफ गुड्स. Repossession of goods.
Now, when we talk about repossession, one thing becomes very important to notice, that when I talk about repossession, it is purely in connection with hire purchase system only. याद करो, हमने first day जब ये topic start किया था, तो hire purchase और installment system इनमें का difference discuss किया था. और वो difference discuss करते वक्त पहला difference जो था वो ये था कि under hire purchase system, ownership of the goods gets transferred only and only on payment of last installment. And under installment system, ownership of the goods gets transferred immediately when you enter into that transaction. And in connection with this first difference, the second difference was, in case of hire purchase system, if there is default on the part of the buyer to repay the installments due, then as the ownership is still with the seller, seller has a right of repossession. Seller can repossess the goods back from the buyer. Seller buyer se goods repossess kar leta hai. Ab beta installment mein hi option nahi hai right of repossession ka. Installment mein seller can go in the court and recover all the outstanding amounts along with damages. Ye sab cheeze aage ki ho gayi. But jab main right of repossession ki baat karta hu, to I am talking specifically about hire purchase system only. Because right of repossession is available with the seller, with the hire vendor, only when the goods are sold under hire purchase system. Because when the goods are sold under hire purchase system, ownership does not get transferred. Ownership is still with the seller only. Jab tak last installment pay nahi hota, buyer owner nahi hota legally. And because that is the case, seller has the ownership till the payment of last installment, and therefore before that, if there is default or failure on the part of the buyer to repay the installments, then in that case, seller has every right to repossess the goods back. Seller goods repossess kar sakta hai. ठीक है? तो अब जब मैं repossession की बात कर रहा हूँ, तो repossession की बात आती तब है जब वहाँ पे higher purchase system है. Installment में तो ये बात आएगी नहीं. तो by default अब अपना पूरा की पूरा focus किस पे रहेगा? Higher purchase system पे रहेगा. Okay. एक बार थोड़ा सा डिटेल में रिपोजिशन का कंसेप्ट क्या है वो थोड़ा समझ लेते हैं एक बार पूरा डिटेल में. देखो बेटा, ओरिजिनल एग्जांपल में चलते हैं. आप टू व्हीलर के डीलर हो, आप बुलेट के डीलरशिप आपके पास है रॉयल एनफील्ड की, और मैंने आपसे बाइक खरीदी. अब मैंने आपसे बाइक खरीदी कुछ 50,000 रुपये या 30,000 रुपीज़ शायद. 30,000 रुपीज़ तो मैंने तुरंत पे किए थे कैश डाउन, एंड इट वॉज एग्रीड कि 4,000 रुपये के 50 इंस्टॉलमेंट में आपको पे करूंगा. आई विल बी पेइंग यू 50 मंथली इंस्टॉलमेंट्स ऑफ 4,000 ईच. ठीक है? अब हुआ ये है कि मैंने 30,000 रुपये आपको दे दिए कैश डाउन के. कैश डाउन के देने के बाद में आपने मेरे को गाड़ी का पोजीशन दे दिया. गाड़ी का पोजीशन मेरे पास आ गया. आई स्टार्टेड यूजिंग द बाइक, एंड एवरी मंथ आई एम सपोज टू पे 4,000 रुपीज़ इंस्टॉलमेंट. हर महीने को 4,000 रुपये का मैं इंस्टॉलमेंट भी पे कर रहा हूँ. समझो, फॉर एग्जाम्पल सेक, 2 साल तक तो मैंने रेगुलरली पे किया, मतलब 24 इंस्टॉलमेंट्स आई कुड पे. 24 इंस्टॉलमेंट्स, मंथली इंस्टॉलमेंट्स, 2 साल मतलब 24 मंथली इंस्टॉलमेंट्स. तो 24 मंथली इंस्टॉलमेंट्स तो मैंने रेगुलरली पे कर दिए. बट अनफॉर्चुनेटली आफ्टर दैट, आफ्टर 2 ईयर्स, आई वॉज अनेबल टू मेक पेमेंट ऑफ द इंस्टॉलमेंट्स. अब मेरी मे बी जो भी है, मेरे को फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आ गए, वॉट एवर इट इज, आई कुड नॉट मेक द पेमेंट ऑफ फर्दर इंस्टॉलमेंट्स. अब मैं अगर इंस्टॉलमेंट पे नहीं कर पा रहा हूँ, तो हायर परचेज सिस्टम में मैंने खरीदी किया हुआ बाइक है, तो हायर परचेज सिस्टम में तो ओनरशिप अभी भी आपका ही है, बिकॉज यू वर द सेलर. तो ओनरशिप अभी भी आपका है. तो अगर मैं रीपे नहीं कर रहा हूँ इंस्टॉलमेंट, सो यू हैव लॉफुल राइट टू रीपजेस द बाइक फ्रॉम मी, टू रीपजेस दैट व्हीकल, टू रीपजेस दोज गुड्स फ्रॉम मी बैक टू यू. तो आप लोग वो गुड्स, वो बाइक, वो व्हीकल रीपजेस कर सकते हो मेरे से. मैं उसको आपको रोक नहीं सकता, बिकॉज ओनरशिप अभी भी आपकी है. तो बिकॉज आई एम नॉट रीपेइंग द इंस्टॉलमेंट्स, यू हैव द राइट टू टेक बैक द बाइक फ्रॉम मी. दैट इज कॉल्ड एज रीपजेशन. उसको बोलते रीपजेशन ऑफ गुड्स. ठीक है? सो रीपजेशन का मतलब क्या? Due to failure or default on the part of the buyer to repay the loan, to repay the installments, seller takes back the goods from the buyer. That is called as repossession. In repossession, the most important thing that we need to understand is, how do we value the repossessed goods? Repossessed goods ka valuation kaise hoga?
वो बहुत बहुत क्रिटिकल और इम्पॉर्टेंट पार्ट है. आई वॉन्ट फुल अटेंशन, सबका फुल अटेंशन, 100% अटेंशन चाहिए. यही इम्पॉर्टेंट पार्ट है. ये समझ में आ गया तो आगे का पार्ट जम जाएगा. गाइज मेरे को बताओ, अभी ऐसी सिचुएशन है कि समझो, जस्ट फॉर द सेक ऑफ एग्जाम्पल, जिस दिन आपने बाइक मेरे से रिपर्चेस कर ली, द मोमेंट यू टुक बैक द बाइक फ्रॉम मी, उस दिन समझो, जस्ट फॉर द सेक ऑफ एग्जाम्पल, मैंने आपको और 60,000 रुपीज देने बाकी है. हाउ मच अमाउंट इज पेएबल टू यू एज ऑन द डेट ऑफ रिपर्चेशन? 60,000. 60,000 रुपए आपको मेरे से आने बाकी है. ऑब्वियसली आई एम टॉकिंग अबाउट प्रिंसिपल अमाउंट. प्रिंसिपल अमाउंट लास्ट इंस्टॉलमेंट तक, मतलब जो भी इंस्टॉलमेंट मैंने पे की है तब तक का तो इंटरेस्ट वो इंस्टॉलमेंट में इंक्लूडेड ही रहता है ना. तो अभी एज ऑन द डेट ऑफ रिपर्चेशन 60,000 रुपए मैंने आपको देने बाकी है, प्रिंसिपल अमाउंट 60,000 रुपए. लेकिन अब मैं पे नहीं कर सकता, आई एम अनेबल टू मेक द पेमेंट. सो आई सेड दैट आई कांट रीपे. इफ यू वॉन्ट यू कैन रिपर्चेस द बाइक. अब आपको गाड़ी रिपर्चेस करनी है मेरे से, मतलब आप मेरे से गाड़ी वापस ले जा रहे हो. आपने वापस ले लिया गाड़ी मेरे से. बात यह आती है कि जिस दिन रिपर्चेशन होगा उस दिन वो गाड़ी का वैल्यूएशन क्या करेंगे? व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ दैट व्हीकल? दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. मेरे को अगर आप पूछोगे मेरे को, तो मैं बोलूँगा आज आप मेरी गाड़ी लेके जा रहे हो ना, ठीक है, आज मैंने आपको 60,000 रुपये देने हैं ना, वो गाड़ी के बचे हुए अपने वैल्यू के हिसाब से 60,000 देने बाकी है. मेरे को अगर आप चॉइस दोगे कि ये गाड़ी का वैल्यूएशन कितना करना है, मैं तो बोलूँगा कि ये गाड़ी का वैल्यूएशन 1,00,000 रुपये है यार आज के डेट में. मैंने बहुत अच्छे से गाड़ी यूज़ की है, सुशील भंडारी ने यूज़ की है गाड़ी, तो गाड़ी का वैल्यू आज 1,00,000 रुपये है. मैं तो कुछ भी बोल सकता हूँ ना. और फिर अगर गाड़ी का वैल्यूएशन मैं 1,00,000 बोलूँगा तो होगा क्या? मैंने आपको कितने देने एज ऑन द डेट ऑफ रिपर्चेशन? 60,000 रुपये. और गाड़ी का वैल्यूएशन कितना हो रहा है? मैं बोल रहा हूँ 1,00,000 रुपये. उल्टा मैं आपको बोलूँगा कि 60,000 ही मैंने देने थे आपको, गाड़ी आप जो लेके जा रहे हो वो 1,00,000 रुपये की है, एक काम करो 40,000 आप ही मेरे को दो. डज इट साउंड लॉजिकल टू यू? आपको ये लॉजिकल लगता है क्या मैं जो बोल रहा हूँ? ऑब्वियसली इफ यू आर रैशनल, आंसर इज नो, इट्स नॉट लॉजिकल, राइट. अच्छा चलो दूसरा ऑल्टरनेट देखते हैं. आपको वैल्यू डिसाइड करने का चांस मिला तो आप कितनी वैल्यूएशन करोगे गाड़ी का? जिस दिन आप गाड़ी रिपर्चेस कर रहे हो उस दिन मैंने आपको 60,000 रुपये देने बाकी है. अब आप बोलोगे कि सर आज की डेट में गाड़ी का वैल्यू 20,000 रुपये है सर, 20,000 ओनली, राइट, 20,000 ही है. अब आप तो कम से कम वैल्यूएशन करोगे, क्यों? तो उसमें आपका फ़ायदा है. अब अगर 20,000 का वैल्यूएशन आप करते हो तो देखो मैंने आपको कितने देने थे जिस दिन रिपर्चेशन हो रहा है उस दिन? 60,000 देने थे. उसके बदले में तुम गाड़ी ले जा रहे हो तो गाड़ी का वैल्यूएशन कितना हो गया? 20,000 रुपये आपके हिसाब से. तो अब आप क्या बोलोगे? सर 60,000 रुपये आपने देने हैं, उसके बदले में गाड़ी जो हम ले जा रहे हैं उसका वैल्यूएशन 20,000 रुपये है सर, तो एक काम करो सर आप 40,000 रुपये दो, राइट, आप 40,000 रुपये दो बोलोगे आप मेरे को. बोलने का मतलब ये है कि वैल्यूएशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एज ऑन द डेट ऑफ रिपर्चेशन. तो जो रिपर्चेस्ड गुड्स है वो रिपर्चेस्ड गुड्स का वैल्यूएशन इज़ वेरी क्रिटिकल, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अब ये रिपर्चेस्ड गुड्स का वैल्यूएशन कैसे होगा ये पार्ट अपने को समझना और सीखना है. जो भी रिपर्चेस गुड्स का वैल्यूएशन होगा दैट वैल्यू इज गोइंग टू बी एडजस्टेड अगेंस्ट आउटस्टैंडिंग बैलेंस पेएबल बाय बायर टू सेलर. बायर ने सेलर को जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस पेएबल है उसके अगेंस्ट में वो रिपर्चेशन की वैल्यू एडजस्ट होने वाली है. तो वो रिपर्चेशन की वैल्यू कैसे ढूंढने का, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी क्रिटिकल, ठीक है. तो वही पार्ट अपने को समझना है, दैट पार्ट ओनली वी आर सपोज टू अंडरस्टैंड. लिखो लिखो सब लोग, हेडिंग लिखा नहीं है उसके नीचे लिखो, एट द टाइम ऑफ रिपर्चेशन, एट द टाइम ऑफ रिपर्चेशन ऑफ गुड्स comma the value of those repossessed goods is adjusted against
is adjusted against. The amount payable by the buyer to the seller, by the buyer to the seller. Full stop. The valuation of repossessed goods is done as under. एक चार्ट बनाए जैसा बनाने का है अपने को, तो सेंटर में लिखो पेज के, वैल्यूएशन ऑफ रिपर्चेस्ड गुड्स वैल्यूएशन ऑफ रिपर्चेस्ड गुड्स दो पॉसिबिलिटीज है. पॉसिबिलिटी नंबर वन, वैल्यूएशन क्लॉज डज नॉट अपियर इन हायर परचेस एग्रीमेंट. Second possibility, valuation clause appears in hire purchase agreement. Pahli possibility, valuation clause does not appear in hire purchase agreement, and second possibility, valuation clause appears in hire purchase agreement. ध्रुव कल चेक कराता हूं बेटा, कल का होमवर्क ना कौन सा सम था, सेवेंथ सम था क्या होमवर्क, कल चेक कराता हूं कल.
मैं एक्चुअली वो पेन ड्राइव में सॉल्यूशन लाना भूल गया, मैं दिखा दूंगा आपको, कल याद कराओ मेरे को, मैं कल आपको दिखा देता हूँ आंसर होमवर्क का, सॉल्यूशन चेक कराता हूँ। कौन सा था, सिक्स था क्या? अच्छा ठीक है, सिक्स सम, जो भी सम था वो चेक करा देता हूँ मैं। ओके सॉल्व कर रहे हैं उन होमवर्क वगैरह से बेटा सब? हाँ, एंड लेट्स प्रे एवरी डे दैट फ्रॉम 15th ऑनवर्ड्स वी विल हैव फेस टू फेस बैचेस अगेन। 15 से हम फेस टू फेस स्टार्ट कर पाए, ऐसे प्रे करो, राइट? क्यों तो बाकी सब कुछ तो चालू है, मार्केट पूरा चालू है, बहुत भीड़ भाड़ है, ट्रैफिक पूरी वैसी की वैसी है, बाकी तो कहीं पे भी कोई रिस्ट्रिक्शंस है नहीं, सिर्फ कोचिंग क्लासेस में ही क्या कोरोना फैलने वाला है क्या यार, जहाँ पे अपन इतने सारे जो भी प्रिकॉशंस है वो ले रहे हैं, राइट? सो लेट्स प्रे कि भाई अपन जल्दी से जल्दी फेस टू फेस स्टार्ट करें। आई अंडरस्टैंड कि आपको ये लाइव स्ट्रीमिंग और ये सब थोड़ा दिक्कत जाता रहेगा, बट बेटा बियॉन्ड कंट्रोल है अपने किसी के भी, कुछ नहीं कर सकते हम लोग, वी आर ट्राइंग आर बेस्ट, जो भी बेस्ट पॉसिबल हम कर रहे हैं। टैक्स का लेक्चर आज शायद इंटरनेट की वजह से फिर प्रॉब्लम आया था, तो मैडम ने स्पेसिफिक मैसेज देने के लिए बोला है कि दोपहर में अपलोड हो जाएगा, अभी रादर अपलोडिंग को लगाया हुआ है लेक्चर, तो टैक्स का लेक्चर आप आज शाम में देख लो, वो एक घंटे का जो आखिरी का रह गया है वो रिकॉर्ड कर लिया है मैडम ने वो, और अपलोड भी हो चुका है यूट्यूब पे, यू कैन वॉच दैट लेक्चर, नो प्रॉब्लम। ठीक है, हाँ चलो, पहली पॉसिबिलिटी, वैल्यूएशन क्लॉज डज नॉट अपीयर इन हायर परचेस एग्रीमेंट। अब वैल्यूएशन क्लॉज अगर हायर परचेस एग्रीमेंट में है ही नहीं, अब प्रैक्टिकली मेरे को बताओ, प्रैक्टिकली स्पीकिंग पहली पॉसिबिलिटी ना नहीं हो सकती, रियलिस्टिक नहीं है। पहली पॉसिबिलिटी का मतलब क्या है, यहाँ जो लिखा है वैल्यूएशन क्लॉज डज नॉट अपीयर इन एचपी एग्रीमेंट का मतलब कि जो हायर वेंडर और बायर के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ है, जिसको अपन हायर परचेस एग्रीमेंट बोलते हैं, जिसमें टर्म्स एंड कंडीशंस डिसाइड हुए कि क्या रहेंगे, वो एग्रीमेंट में अगर रिपोजेशन हुआ तो वो रिपोजेशन वाले गुड्स का वैल्यूएशन क्या करना है ये लिखा ही नहीं है, ऐसे बोल रही पहली पॉसिबिलिटी। तो फर्स्ट पॉसिबिलिटी इज वैल्यूएशन क्लॉज डज नॉट अपीयर इन एचपी एग्रीमेंट। अनरियलिस्टिक है भाई, ऐसे नहीं होता। जब एग्रीमेंट होगा तो एग्रीमेंट में लिखा जाएगा कि वैल्यूएशन कैसे करना है अगर रिपोजेशन हुआ तो, जो तो रिपोजेशन की पॉसिबिलिटी तो है ही ना, अगर हायर परचेस पे गुड्स बेचे है तो, कल को जाके अगर बायर पे नहीं करता है तो सेलर ले लेगा गुड्स वापस, तो रिपोजेशन की पॉसिबिलिटी तो है। तो रिपोजेशन की पॉसिबिलिटी अगर है तो जाहिर सी बात है कि एग्रीमेंट में ये लिखना ही पड़ेगा कि जब कभी रिपोजेशन होगा तब वो रिपोजेस गुड्स का वैल्यूएशन कैसे होगा। तो बोलने का मतलब ये है कि सेकेंड पॉसिबिलिटी ही रियलिस्टिक है, लेकिन थियोरेटिकली पहली पॉसिबिलिटी भी हो सकती है। पहली पॉसिबिलिटी क्या है कि वैल्यूएशन क्लॉज डज नॉट अपियर इन एचपी एग्रीमेंट। बोलने का मतलब ये है कि बायर और सेलर के बीच में एग्री नहीं हुआ है कि रिपोजेशन अगर हुआ तो वो रिपोजेस गुड्स का वैल्यूएशन क्या करना है। अब जैसे आपने एग्जाम्पल में, जो मैं अभी थोड़ी देर पहले एग्जाम्पल दे रहा था, कि आपने मेरे से बाइक रिपोजेस कर ली, आपने मेरे से बाइक वापस ले ली। अब आपने मेरे से अगर बाइक वापस ले ली तो उस दिन वो बाइक का वैल्यूएशन करना पड़ेगा ना अपने को कितना है। अभी उस दिन मैंने अमाउंट कितनी पेएबल थी आपको, अपने ओरिजिनल एग्रीमेंट के हिसाब से 60,000 रुपये पेएबल था आपको। अब अगर अपने बीच में एग्रीमेंट है ही नहीं कि ये गाड़ी जब रिपोजेस होगी तो उसका वैल्यूएशन कैसे करना है, फिर तो यार आप आपके हिसाब से बात करोगे, मैं मेरे हिसाब से बात करूँगा, मैं बोलूँगा कि मैंने गाड़ी यूज़ की है, सुशील भंडारी ने गाड़ी यूज़ की है, मैं तो बोलूँगा यार उसका वैल्यूएशन 1,00,000 करो, राइट? तो 1,00,000 अगर वैल्यूएशन होता है तो मैंने तो 60,000 ही आपको देने बाकी है, गाड़ी आप ले जा रहे हो वो 1,00,000 की है, तो 40,000 रुपये आप दो बोलूँगा मैं। आप बोलोगे कुछ भी क्या बोलते सर, सुशील भंडारी ने यूज़ किया तो क्या हो गया, गाड़ी तो यूज़ हुई है, गाड़ी यूज़ करके डिप्रिशिएट हो गई, ख़राब हो गई, अब हमको वापस ये है वो है, आप आपके रीजनिंग दोगे और आप बोलोगे कि सर गाड़ी 20,000 की है, अब देने थे 60,000, उसके बदले में गाड़ी आपके हिसाब से है 20,000 की, तो उल्टा आप मेरे से 40,000 रुपये और मांगोगे। बोलने का मतलब ये है कि पहली पॉसिबिलिटी बहुत इंटरेस्टिंग है कि वैल्यूएशन क्लॉज डज नॉट अपियर इन एचपी एग्रीमेंट। वैल्यूएशन क्लॉज है ही नहीं एचपी एग्रीमेंट में, डिसाइडेड ही नहीं है कि कैसे वैल्यूएशन करने का, फिर क्या, मैं मेरे हिसाब से बोलता रहूंगा, आप आपके हिसाब से बोलते रहो, करो झगड़े, ऐसे नहीं होता, करो झगड़े नहीं, उसका सोल्यूशन तो कुछ ना कुछ निकालना पड़ेगा। तो अगर वैल्यूएशन क्लॉज एचपी एग्रीमेंट में नहीं है, सब लोग बेटा बहुत अच्छे से सुनो, अगर वैल्यूएशन क्लॉज एचपी एग्रीमेंट में नहीं है तो अमाउंट ड्यू ऑन रिपोजेशन
amount due on repossession by buyer to seller is taken as repossession value. Repossession जिस दिन हो रहा है उस दिन जो भी अमाउंट पेबल रहेगी बायर से सेलर को, दैट वैल्यू विल बी टेकन एज रिपोजिशन वैल्यू. क्यों? तो एग्रीड कुछ नहीं है, तो ये एक ही सोल्यूशन बनता है. अपने बीच में एग्रीमेंट हुआ है लेकिन उसमें ये हमने नहीं लिखा कि अगर रिपोजिशन करते हो बाइक का तो वैल्यूएशन क्या करना है, तो फिर झगड़े का काम है. जैसे मैं बोल रहा था, मैं बोलूंगा 1 लाख, आप लोग बोलोगे 20,000, वो तो होगा ही नहीं ना, वो तो एग्रीमेंट ही नहीं है, तो फिर कैसे करेंगे? तो फिर उसका सोल्यूशन ये है कि ऐसे सिचुएशन में जिस दिन रिपोजिशन हो रहा है उस दिन जो भी अमाउंट पेएबल बाय बायर टू सेलर रहेगी, दैट वैल्यू विल बी एक्सेप्टेड एज रिपोजिशन वैल्यू ऑफ दैट बाइक. तो जिस दिन रिपोजिशन हो रहा है अपने एग्जांपल में, कितना अमाउंट पेएबल है, मैंने आपको कितने रुपए देने बाकी थे, 60,000 रुपीज देने बाकी थे. अब 60,000 रुपये देने बाकी थे तो ये जो बाइक आप लेके जा रहे हो ना, इसका वैल्यू 60,000 माना जाएगा. इस बाइक का वैल्यू 60,000 माना जाएगा. मतलब क्या है कि मैंने तेरे को 60,000 देने ना बाकी है ना देने के, तो गाड़ी लेके जा रहा ना, ये गाड़ी 60,000 की, तो अपना हिसाब फिटम फट हो गया. अब ना मैं कुछ आपको दूंगा ना आप मेरे को कुछ दोगे. सो वैल्यू ऑफ रिपोजेस गुड्स विल बी इक्वल टू अमाउंट ड्यू एज ऑन द डेट ऑफ रिपोजिशन. तो रिपोजिशन के दिन जो वैल्यू है, रिपोजिशन के दिन जो अमाउंट पेएबल है बायर टू सेलर, जो भी आउटस्टैंडिंग बैलेंस है, दैट विल बी एक्सेप्टेड एज वैल्यू ऑफ रिपोजेस्ड गुड्स. राइट, तो ये ध्यान में रखना, इफ वैल्यूएशन क्लॉज डज नॉट अपियर इन एचपी एग्रीमेंट. लिख लेता हूं फिर और डिस्कस करते हैं. लिखो, अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर as on the date of repossession will be taken as value of repossessed goods. Amount due to higher vendor as on the date of repossession will be taken as value of repossessed goods. क्या बोला, समझा? अगर वैल्यूएशन क्लॉज नहीं दिया है एचपी एग्रीमेंट में, प्रॉब्लम में कुछ भी नहीं बोला कि रिपोजेस गुड्स का वैल्यूएशन कैसे करना है, तो अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर एज ऑन द डेट ऑफ रिपोजेशन विल बी एक्सेप्टेड एज वैल्यू ऑफ रिपोजेस गुड्स. तो अगर कुछ डिसाइडेड नहीं अपने बीच में वैल्यूएशन कैसे करना है, तो जिस दिन रिपोजेशन हुआ उस दिन मैंने आपको 60,000 रुपये देने बाकी थे, तो जो गुड्स आप ले जा रहे हो, जो बाइक आप लेके जा रहे हो मेरे से वापस, वो गाड़ी का वैल्यूएशन 60,000 है, तो मैंने आपको 60,000 देने थे, उसके बदले में ये गाड़ी आप जो ले जा रहे हो वो 60,000 की, अपना हिसाब खत्म हो जाएगा. वही लिखा है मैंने, अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर एज ऑन द डेट ऑफ रिपोजेशन विल बी टेकन एज वैल्यू ऑफ रिपर्चेस्ड गुड्स. एनी प्रॉब्लम गाइज, हैव यू अंडरस्टूड दिस? पहला पॉसिबिलिटी क्लियर है? आई वॉन्ट यस फ्रॉम एवरीवन. ओके ओके, किसी को डाउट है तो भी पूछ सकते हैं. यस सर बोलना जरूरी नहीं, मैंने यस बोला बोल के. इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क.
दूसरी पॉसिबिलिटी बहुत ही सिंपल है, वैल्यूएशन क्लॉज अपियर्स इन एचपी एग्रीमेंट. अपने बीच में एग्रीड है वैल्यूएशन कैसे करना है. हमने जब ट्रांजेक्शन किया था हायर परचेस का तभी डिसाइड किया था कि कल को जाके अगर रिपोजेशन होता है तो वैल्यूएशन कैसे करना है. अब जब एग्रीमेंट में ही लिखा है वैल्यूएशन कैसे करना है तो फिर तो बात ही नहीं आती ना. फिर तो वो एग्रीमेंट में जो लिखा है उस हिसाब से वैल्यूएशन कर लो रिपोजेस गुड्स का, और जो भी वैल्यू आएगा रिपोजेस गुड्स का दैट वैल्यू विल बी कंसिडर्ड. अब जैसे समझो अपने बीच में एग्रीड है, जो कुछ एग्री हुआ है वो हिसाब से वो बाइक का वैल्यूएशन एज ऑन द डेट ऑफ रिपोजेशन लेट्स से 50,000 आ रहा है. हमारे बीच में एग्रीड है, पहले से एग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि कैसे वैल्यूएशन करना है. तो जो भी बेस दिया हुआ है वैल्यूएशन करने के लिए वो हिसाब से वैल्यूएशन किया और वो वैल्यूएशन 50,000 रुपये आया. अब मेरे को बताओ मैंने आपको देने कितने थे 60,000. आप जो गाड़ी वापस ले जा रहे हो उसका वैल्यूएशन कितना आया एज पर एग्रीमेंट 50,000. अब क्या होगा कि मैंने 60,000 देने थे आपको, उसके बदले में आप 50,000 की गाड़ी ले जा रहे हो तो बचे हुए 10,000 मैंने आपको देने हैं. आई हैव टू पे यू 10,000 बिकॉज रिपोजेशन वैल्यू 50,000 एज पर एग्रीमेंट आई है, जबकि मैंने देने कितने बाकी है 60,000. तो 10,000 रुपये मैंने आपको देने हैं राइट सेटलमेंट में. उल्टा भी हो सकता है एक हद बार कि एज पर वैल्यूएशन क्लॉज गाड़ी का रिपोजेशन वैल्यू आ रहा है 65,000, समझो आ रहा है 65,000. 65,000 वैल्यूएशन आ रहा है और मैंने आपको देने कितने हैं 60,000 ही देने बाकी है. अब होगा क्या, मैं आपको बोलूंगा कि देखो मैंने आपको 60,000 देने थे, आप गाड़ी वापस ले जा रहे हो ना एज पर एग्रीमेंट गाड़ी का वैल्यूएशन 65,000 आ रहा है, तो 60,000 के बदले में तुमको तो 65,000 मिल रहे हैं ना, तो फिर एक काम करो 5,000 रुपये आप मेरे को देना पड़ेगा राइट. सो अंडर सेकेंड पॉसिबिलिटी वॉट इज टू बी डन इज यू हैव टू वैल्यू द रिपोजेस गुड्स एज पर द एग्रीमेंट. वैल्यू द रिपोजेस गुड्स एज पर एग्रीमेंट एंड डिफरेंस बिटवीन सच रिपोजेशन वैल्यू एंड अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर विल बी सेटल्ड इन कैश. उसको फिर सेटल करना पड़ेगा कैश में. ठीक है, दोनों भी पॉसिबिलिटी सिंपल ही है, सिर्फ याद रखना है कि प्रॉब्लम में वैल्यूएशन क्लॉज है या नहीं है. लिखो असर्टेन value of repossessed goods as per agreement and difference between amount due to hire vendor and repossession value is settled in cash. Ascertain value of repossessed goods as per agreement and difference between amount due to hire vendor and repossession value is settled in cash. ये दोनों भी पॉसिबिलिटीज क्लियर है आपको. अभी जब प्रैक्टिकली प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो और भी अच्छे से क्लैरिटी आएगी, बट अभी क्लियर है ये दोनों चीजें जो लिखी है. ओके. अब इसमें और दो सब पॉसिबिलिटीज़ है. सब पॉसिबिलिटीज़ मतलब
हर सिचुएशन में दो दो और पॉसिबिलिटीज बन सकते हैं. आइदर देर इज फुल रिपोजेशन ऑफ गुड्स और देर इज पार्ट रिपोजेशन ऑफ गुड्स. फुल रिपोजेशन मतलब ऑल द गुड्स विल बी रिपोजेस्ड विच वर सोल्ड ऑन हायर परचेज, एंड पार्ट रिपोजेशन मतलब पार्शियली द गुड्स विल बी रिपोजेस्ड. मतलब कैसे मैं बताता हूँ आपको, डोंट मिसअंडरस्टैंड. पार्शियल रिपोजेशन का मतलब ये नहीं होता कि एक ट्रक बेची है तो उसके चार टायर सिर्फ वापस ले लिए बाकी का छोड़ दिया, ऐसे नहीं होता. हाँ, पार्शियल रिपोजेशन का मतलब क्या कि तीन ट्रक बेचे, तीन ट्रक में से एक ट्रक रिपोजेस हुआ या दो ट्रक रिपोजेस हुए और एक ट्रक रहन दिया बायर के पास, वो हो गया पार्शियल रिपोजेशन. फुल रिपोजेशन का मतलब एक ही ट्रक बेची पूरा की पूरी रिपोजेस हो गई, या दो ट्रक बेचे थे दोनों के दोनों रिपोजेस हुए, वो फुल रिपोजेशन. एंड पार्शियल का मतलब दो ट्रक तीन ट्रक बेचे थे उसमें से एक या दो ही ट्रक रिपोजेस हुए, तो वो हो गया पार्शियल रिपोजेशन. ओके, नहीं तो बोलोगे पार्शियल रिपोजेशन मतलब सर ट्रक बेचा तो चार टायर वापस ले लेते क्या, उसको पार्शियल रिपोजेशन बोलते क्या? वैसे नहीं होता. पार्शियल रिपोजेशन का मतलब नंबर ज़्यादा था, क्वांटिटी ज़्यादा थी गुड्स की, उसमें से कुछ गुड्स रिपोजेस हुए. तो ये दोनों भी सिचुएशन जो सामने स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, दोनों सिचुएशन में वापस ये दो पॉसिबिलिटीज हो सकते हैं, फुल रिपोजेशन पार्ट रिपोजेशन. तो देखते अपने एक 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 करके सिचुएशंस. ठीक है, लिखो सिचुएशन वन, राइट डाउन द हेडिंग. सिचुएशन वन, वैल्यूएशन क्लॉज वैल्यूएशन क्लॉज डज नॉट अपीयर इन एचपी एग्रीमेंट and there is full repossession. And there is full repossession. Example. Example, on 1st of January, Khilji Traders on the following terms. Cash price ₹60,000. Cash down
₹20,000. Installments 4 annual installments of ₹10,000 each plus interest at the rate of 10% per annum plus installments plus interest at the rate of 10% per annum. Installments were to commence from 31st December 2019. The machine was depreciated at the rate of 20% per annum on WDV basis. Ratan Singh paid installments due on 31st December 2019 and 31st December 2020 but he could not pay next installment and therefore Khilji Traders repossessed the machine. Show machine account and Khilji Traders account in the books of Ratan Singh. Example likh liya sabne? Has everybody written the example? चलो जल्दी से बताओ मेरे को, फॉरवर्ड है कि बैकवर्ड है? अपने को डिटेल्स तो ढूंढने पड़ेंगे ना पहले, इंस्टॉलमेंट डिटेल्स. तो वेदर इट इज फॉरवर्ड और बैकवर्ड.
Yes, you are correct. Three students have answered. बोथ कैसे क्या बेटा श्रवण? बोथ कैसे होगा? फॉरवर्ड या बैकवर्ड दोनों कैसे होगा? फॉरवर्ड ही होगा ना श्रवण, तूने बोथ लिखा है। बैकवर्ड के लिए मेरे को एचपी प्राइस मालूम रहना जरूरी है ना। एचपी प्राइस कहाँ दिया है प्रॉब्लम में? कैश प्राइस दिया हुआ है। कौन सा भी कर सकते, कैसे क्या कर सकते, मैं वही तो पूछ रहा हूँ श्रवण। कौन सा भी कैसे कर सकते, बैकवर्ड कैसे जा सकते बता मेरे को। जब मेरे को एचपी प्राइस ही नहीं पता तो मैं बैकवर्ड जाऊंगा कैसे? मेरे को इंस्टॉलमेंट के अमाउंट्स का मालूम है। 10,000 जो है वो प्रिंसिपल अमाउंट है प्लस इंटरेस्ट है ना। हाँ चलो फॉरवर्ड, फॉरवर्ड का फॉर्मेट ड्रॉ करो। स्टेटमेंट शोइंग इंस्टॉलमेंट डिटेल्स। स्टेटमेंट शोइंग इंस्टॉलमेंट डिटेल्स। फॉर्मेट तो पता है आप सबको, बनाओ फॉर्मेट। प्रिंसिपल सम आउटस्टैंडिंग एट द बिगिनिंग। इंटरेस्ट एट द रेट ऑफ 10% पर एनम। ग्रॉस अमाउंट। इंस्टॉलमेंट रुपीज। लास्ट कॉलम इज प्रिंसिपल सम। आउटस्टैंडिंग एट द एंड। करें स्टार्ट, फॉर्मेट इज रेडी। बोलो पहला इंस्टॉलमेंट क्या होता है? फर्स्ट इंस्टॉलमेंट इट इज कैश डाउन। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट इज ऑलवेज कैश डाउन। व्हाट इज द प्रिंसिपल सम आउटस्टैंडिंग एट द बिगिनिंग? फटाफट आंसर्स दो थोड़ा सा। यस, प्रिंसिपल सम आउटस्टैंडिंग एट द बिगिनिंग इज 60,000। इंटरेस्ट, कैश डाउन में इंटरेस्ट जीरो होता है, नील। ग्रॉस अमाउंट 60,000। इंस्टॉलमेंट इज
20,000. So principal sum outstanding at the end will be 40,000. 40,000. Then first installment, 40,000, interest is 4,000. Gross amount 44,000. What will be the installment amount? दिमाग लगा के बताओ. इंस्टॉलमेंट अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट रिपेमेंट होनी है 10,000 का, प्लस उसमें इंटरेस्ट ऐड होना है. सो व्हाट विल बी द इंस्टॉलमेंट अमाउंट गाइज? इंस्टॉलमेंट की अमाउंट कितनी रहेगी? आई वॉन्ट करेक्ट आंसर फ्रॉम ऑलमोस्ट एवरीबडी. कहीं कन्फ्यूजन है तो पूछो मेरे को. इट इज 14,000, करेक्ट. सो 14,000 कैसे आया? 10,000 प्रिंसिपल रीपेमेंट प्लस 4,000 रुपये का इंटरेस्ट ऐड हुआ उसमें. सो प्रिंसिपल सम आउटस्टैंडिंग एट द एंड विल बी 30,000. सेकेंड इंस्टॉलमेंट 30,000, इंटरेस्ट 3,000, 33,000. Now the installment amount will be 13,000. So it will be 20,000. Twelve thousand. 10,000. Last installment 10,000. 10% से interest 1,000. Total 11,000. Installment amount will also be 11,000. 10,000 plus 1,000 का interest. Take total of interest column and installment column. Is it 70,000? Yes. Okay, now we are asked to prepare two accounts in the books of Ratan Singh. Which two accounts? Machine account and Khilji Traders account. Chalo, banate dono account. Likho. In the books of Ratan Singh, machine account
half page. Half page. Date particulars rupees, date particulars rupees. Machine account half page, and then Khilji traders account half page. Press start, ready format. Okay. ठीक है मोइज. हाँ चलो स्टार्ट करते हैं, सॉल्व करते हैं प्रॉब्लम. फर्स्ट एंट्री फॉर परचेस ऑफ मशीन फ्रॉम खिलजी ट्रेडर्स विल बी मशीन अकाउंट डेबिट कैश प्राइस टू खिलजी ट्रेडर्स अकाउंट हायर वेंडर अकाउंट. हियर हायर वेंडर इज खिलजी ट्रेडर्स. फर्स्ट जनवरी 19 टू खिलजी ट्रेडर्स अकाउंट. फॉर अंडरस्टैंडिंग पर्पज इफ यू वॉन्ट टू राइट यू मे राइट कैश प्राइस 60,000 रुपीज. 60,000 खिलजी ट्रेडर्स अकाउंट क्रेडिट साइड 1119 बाय मशीन अकाउंट 60,000 बाय मशीन अकाउंट 60,000. Cash down is paid on the same date 20,000 rupees. Entry for cash down paid is Khilji traders account debit higher vendor account debit to cash or bank account. So 1119 to cash or bank account.
bracket cash down. $20,000. We recorded purchase of machine, we recorded cash down paid. Now, at the end of the first year, that is 31st December 19, there will be first installment due. Everybody check in the installment schedule, जो ऊपर हमने statement बनाया उसमें check करो, and पहले installment में interest कितना है वो देखो, वो बताओ मेरे को कितना interest है. Whatever the interest is, for that interest, the accounting entry will be interest account debit to higher vendor account, interest account debit to Khilji Traders account. So interest is 4000 rupees. Satyavan, 14000 rupees beta installment ka amount hai, apan interest ki baat kar rahe hai, interest 4000 hi hai. So 31st December 19 by interest 4000. प्रॉब्लम अगर केयरफुली पढ़ोगे तो प्रॉब्लम में लिखा है कि रतन सिंह ने पहले दोनों इंस्टॉलमेंट पे किए 31st दिसंबर 19 एंड 31st दिसंबर 20 का. तो ये साल और अगले साल का इंस्टॉलमेंट पे हुआ है, उसके अगले साल का पे नहीं हुआ है, थर्ड इंस्टॉलमेंट पे नहीं हुआ है, तो पहले दो तो पे हुए हैं. तो पेमेंट की एंट्री आएगी 31st दिसंबर 19 खिलजी ट्रेडर्स अकाउंट डेबिट टू कैश और बैंक अकाउंट. 14000 रुपीज इज द फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, 14000 फर्स्ट इंस्टॉलमेंट. ठीक है, अब पहला साल खत्म हो रहा है और रतन सिंह के लिए तो ये मशीन है, फिक्स्ड एसेट है, तो इट इज टू बी डेप्रिशिएटेड. प्लीज डोंट डेप्रिशिएट खिलजी ट्रेडर्स, खिलजी ट्रेडर्स को डेप्रिशिएट मत करना. एसेट अकाउंट में डेप्रिसिएशन रिकॉर्ड होता है. गो टू मशीन अकाउंट. प्रॉब्लम में दिया हुआ है 20% WDV बेसिस पे डेप्रिसिएशन लेना है, 20%. 31st December 19 by depreciation 20% will be 12000 rupees. Then close both of these accounts and reopen in next year. ये दोनों अकाउंट क्लोज करो और अगले साल रीओपन करो. टोटल विदाउट कैलसी 60000 मशीन अकाउंट का टोटल. बाय बैलेंस कैरिड डाउन एस्ट्रिस मार्क बैलेंसिंग फिगर 48000. Then 1120, two balance brought down. $48,000. $48,000. Similarly, close Khilji Traders account. Two balance carried down. How much is it?
30,000. $1,120 buy balance brought down 30,000. At the end of second year, second installment will be due. So 31st December 2020 buy interest account, second installment interest is 3,000 rupees. You can read it in the problem that second installment is also paid, second installment be pay hua hai. So debit side 31st December 20 to cash oblique bank account 13,000, second installment amount is 13,000. Second year ke end mein fir depreciation aayega. Jao machine account mein upar. 31st December 20 by depreciation it will be 9,600 rupees. Close the account. Find out closing balance. It is 38,400. $1,121 two balance brought down 38,400. And Khilji Traders account 31st December 20 two balance carried down 1,121 अब लास्ट ईयर बोलते अगला इंस्टॉलमेंट है. अगला इंस्टॉलमेंट कब ड्यू हो रहा है? 31st December 2021 को अगला इंस्टॉलमेंट ड्यू हो रहा है. लेकिन सब लोग ध्यान दो, लेकिन जब अगला इंस्टॉलमेंट ड्यू हो रहा है तो दैट इंस्टॉलमेंट कुड नॉट बी पेड बाय द बायर. अगला इंस्टॉलमेंट रतन सिंह पे नहीं कर पाया. इंस्टॉलमेंट पे नहीं भी कर पाया तो भी उस दिन तक का इंटरेस्ट तो लगेगा ही ना, रिपोजिशन के दिन तक का. उस दिन रिपोजिशन होगा लेकिन रिपोजिशन के दिन तक का इंटरेस्ट तो लगना ही चाहिए. तो इंटरेस्ट तो लगेगा. चेक करो ऊपर के स्टेटमेंट में जो हमने बनाया, इंस्टॉलमेंट डिटेल्स का स्टेटमेंट. थर्ड इंस्टॉलमेंट में इंटरेस्ट कितना है? व्हाट इज द इंटरेस्ट इन थर्ड इंस्टॉलमेंट?
that interest will be recorded in Khilji Traders account 31st December 21 by interest account 2000 rupees. 2000 रुपए का इंटरेस्ट है, बराबर 2000. करेक्ट. हाँ, अब दूसरी बात, अब इंस्टॉलमेंट तो पे हुआ नहीं, तो इंस्टॉलमेंट पेमेंट की तो एंट्री नहीं आने वाली, लेकिन उस दिन तक हमने मशीन यूज तो किया है ना, रिपोजिशन के दिन तक, तो उस दिन तक का डिप्रिसिएशन तो आएगा ही ना बुक्स में. सो डिप्रिसिएशन की एंट्री तो पास करनी पड़ेगी उस दिन तक की, 31st दिसंबर 21 बाय डिप्रिसिएशन. करो कैलकुलेट, 38400 इंटू 20%. इट इज 7680. 7680 ओंकार, 7600 नहीं बेटा, 7680 है. हाँ, अब ये मशीन जो है इंस्टॉलमेंट पे नहीं करने की वजह से रीपजेस होगी. इट विल बी रीपजेस्ड. रीपजेस्ड मतलब खिलजी ट्रेडर्स मशीन लेके चला जाएगा. खिलजी ट्रेडर्स विल टेक अवे द मशीन. प्रॉब्लम में चाहिए तो चेक करो आप लोग, आपको कन्फ्यूजन ना हो इसलिए. इज एनी वैल्यूएशन क्लॉज गिवन, कि रीपोजिशन के टाइम पे वैल्यूएशन कैसे करना है, इज इट गिवन? चेक इट इन द प्रॉब्लम एंड रिप्लाई इन चैट बॉक्स. इज वैल्यूएशन क्लॉज गिवन इन द प्रॉब्लम फॉर रीपोजेस्ड गुड्स? नहीं है. अगर वैल्यूएशन क्लॉज नहीं है तो क्या करना है, ये मैंने आज लिखा के दिया आपको. इफ देर इज नो वैल्यूएशन क्लॉज देन व्हाट आर वी सपोज टू डू? अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर एज ऑन द डेट ऑफ रीपजेशन इज टेकन एज वैल्यू ऑफ रीपजेस गुड्स. सो जिस दिन रीपजेशन हो रहा है उस दिन जो भी अमाउंट पेएबल रहेगी हायर वेंडर को, वो अमाउंट रीपजेशन वैल्यू मानी जाएगी. अब मेरे को बताओ अपने एग्जाम्पल में, व्हाट इज द अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर एज ऑन द डेट ऑफ रीपोजिशन? रीपोजिशन के दिन कितनी वैल्यू पेएबल है? केयरफुली आंसर देना, गड़बड़ मत करना. रीपोजिशन हो रहा है 31st दिसंबर 21 को, तो 31st दिसंबर 21 को तुम्हारे सामने आंसर है, व्हाट इज द अमाउंट पेएबल टू खिलजी ट्रेडर्स? नहीं बेटा, साहिल और अक्षय तुम दोनों भी गलत आंसर दे रहे हो. व्हाट इज द अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर आई एम आस्किंग यू. दर्शित, मशीन अकाउंट का बैलेंस नहीं पूछ रहा हूं मैं, अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर बोल रहा हूं. सत्यवान बेटा, प्रिंसिपल अमाउंट नहीं, व्हाट इज द अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर एज ऑन दैट डेट? उस दिन कौन सी अमाउंट पेएबल है? टोटल अमाउंट कितनी पेएबल है? लुक एट द स्क्रीन. 20,000 तो ये था ही बैलेंस, प्लस उस दिन तक का इंटरेस्ट भी तो है ना 2000. सो व्हाट इज द अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर एज ऑन दैट डेट? उस दिन कितना अमाउंट पेएबल है? इट इज 22,000 रुपीज. 22,000 रुपये पेएबल है, 22,000, राइट? दिस विल बी द वैल्यू ऑफ रीपोजेस गुड्स. तो रीपोजेस गुड्स का वो मशीन का वैल्यूएशन 22,000 रुपये होगा, क्यों? तो वैल्यूएशन क्लॉज है नहीं, और वैल्यूएशन क्लॉज नहीं है इसलिए ये 22,000 की वैल्यू मानी जाएगी मशीन की. मैंने बताया नहीं आपको, लेकिन बताने की जरूरत भी नहीं है, आप ही मेरे को आंसर दोगे. चैट बॉक्स में लिखो आप, यू हैव टू टेल मी द एंट्री फॉर मशीन रीपोजेस्ड बाय खिलजी ट्रेडर्स. खिलजी ट्रेडर्स मशीन ले गया, इसकी एंट्री क्या होगी? व्हाट विल बी द एंट्री फॉर रीपोजेशन ऑफ मशीन बाय खिलजी ट्रेडर्स?
वेरी गुड वेरी गुड, करेक्ट आंसर है खिलजी ट्रेडर्स मशीन ले गया तो हमें एंट्री पास करेंगे, खिलजी ट्रेडर्स अकाउंट डेबिट टू मशीन अकाउंट, एंड वैल्यू तो हमने अभी बताई 22,000 रुपये, वैल्यूएशन क्लॉज नहीं है तो अमाउंट ड्यू ऑन दैट डेट विल बी टेकन एज रिपोजिशन वैल्यू, सो एंट्री विल बी खिलजी ट्रेडर्स अकाउंट डेबिट टू मशीन अकाउंट, खिलजी ट्रेडर्स अकाउंट डेबिट साइड, खिलजी ट्रेडर्स अकाउंट डेबिट साइड 31 December 2020 टू मशीन अकाउंट ब्रैकेट रीपोजेशन एस्ट्रिस मार्क बैलेंसिंग फिगर, उस दिन जो अमाउंट ड्यू था वो वैल्यू पे रिपोजेशन हो रहा है तो आप एस्ट्रिस मार्क देख के बैलेंसिंग फिगर ले लो। आई टेल यू द टोटल विदाउट कैलसी इट इज 22,000 एंड इवन द बैलेंसिंग फिगर विदाउट कैलसी इज 22,000 22,000 रुपये। हाँ 2021 सॉरी डेट मैंने गलती से 2020 लिखा था। ऋतुजा बेटा रिवर्स कैसे क्या होगा, मशीन टू खिलजी कैसे क्या होगा, मशीन को डेबिट करेंगे क्या, मशीन तो जा रहा है ना अपने से। मशीन अगर जा रहा है अपने से तो मशीन अकाउंट डेबिट कैसे होगा, मशीन को क्रेडिट करना पड़ेगा ना। ऋतुजा सेकेंड इफेक्ट इस एंट्री का अभी का, खिलजी के डेबिट में तो आ गया अब मशीन के क्रेडिट में, बाय खिलजी ट्रेडर्स रिपोजेशन ट्वेंटी टू थाउजेंड। आई वॉन्ट फुल अटेंशन ऑन द स्क्रीन, पूरा पूरा ध्यान स्क्रीन पे चाहिए। अब देखो मशीन का बुक वैल्यू जो था इस साल के बिगिनिंग में 38,400 था, मशीन का बुक वैल्यू 38,400 और हमने ईयर एंडिंग डेट तक उसको यूज किया और उसके बाद रिपर्जेस हुआ है तो रिपर्जेशन के दिन तक का डिप्रिसिएशन क्रेडिट में आया हुआ है 7,680। 38,400 ओपनिंग WDV है मशीन का एंड उसके ऊपर का डिप्रिसिएशन 7,680। तो मेरे को बताओ व्हाट इज द WDV बुक वैल्यू ऑफ द मशीन एज ऑन द डेट ऑफ रिपर्जेशन, रिपर्जेशन के दिन उसका बुक वैल्यू कितना है, व्हाट इज द बुक वैल्यू ऑफ द मशीन एज ऑन द डेट ऑफ रिपर्जेशन। बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछा है मैंने। यस 30,720 बराबर ना, डेप्रिसिएशन जाने के बाद का वैल्यू 30,720, तो मशीन की बुक वैल्यू जो थी वो 30,720 थी लेकिन मशीन कितने में रिपर्जेस हुआ, मशीन रिपर्जेस हुआ 22,000 में, मशीन रिपर्जेस हुआ 22,000 में। सब लोग मेरे पास ध्यान दो, 30,720 उसका बुक वैल्यू है 30,720 रुपए, 30,720 इज द बुक वैल्यू, वेर एज द रिपोजेशन वैल्यू इज 22,000, 22,000 ही रिपोजेशन वैल्यू है। तो मेरे को बताओ ये रतन सिंह के लिए प्रॉफिट है या लॉस है, वेदर इट इज प्रॉफिट और लॉस फॉर रतन सिंह। इट इज लॉस
and being loss, it will be transferred to profit and loss account. By profit and loss account, bracket loss on repossession. Asterisk mark balancing figure. It is 8720. 8720. हो गया समझा सबको. सिमिलर सम है एट सम एट होमवर्क एट सम और उसमें दो पॉइंट्स लिख लो चाहिए तो बाजू में पेंसिल से. एट सम में दो पॉइंट लिख दो पेंसिल से बाजू में. एक तो नो कैश डाउन, कैश डाउन नहीं है, देयर इज नो कैश डाउन, आई एम रिपीटिंग, तो लिख लो बाजू में एट सम के नो कैश डाउन. एंड दूसरा पॉइंट बैकवर्ड है, बैकवर्ड्स जाना है, नो कैश डाउन एंड बैकवर्ड्स, ये याद रखो. बिल्कुल सेम समय अभी जैसा सॉल्व किया हमने वैसे ही. एट सम होमवर्क. नाउ सिचुएशन टू, ये सिचुएशन वन था, अब सिचुएशन टू. सिचुएशन टू में हम पार्शियल रिपोजिशन देखेंगे. वैल्यूएशन क्लॉज does not appear in HP agreement and there is part repossession and there is part repossession. Example, on 1st January 2019, Vaidehi purchased three trucks from
Deep Motors on higher purchase on the following terms. Cash price per truck, cash price per truck ₹8 lakhs. Cash down per truck ₹2 lakhs. Installments per truck three annual installments of ₹2 lakhs each plus interest at the rate of 12% per annum. Depreciation on trucks is charged at the rate of 20% on WDV basis. Whether he paid cash down and first installment duly. Yes, Pratham. मैं आउट ऑफ पुणे था दो दिन, पुणे में था नहीं, उस वजह से रिकॉर्डेड लेक्चर लगाया था. अदरवाइज आई एम गोइंग टू टीच लाइक दिस ओनली. मैं दो दिन था नहीं पुणे में. वैदे ही पेड कैश डाउन एंड फर्स्ट इंस्टॉलमेंट ड्यूली. हाउएवर On 31st December 2020, she could pay installment due on one truck only and therefore Deep Motors repossessed the remaining two trucks. And therefore, Deep Motors repossessed the remaining two trucks.
Vaidehi made all payments in respect of one truck. Prepare truck account and Deep Motors account in the books of Vaidehi. In the books of Vaidehi. पहले प्रॉब्लम को अच्छे से पढ़ लो, फिर समझाता हूं कैसे सॉल्व करना है. हाँ, तीन ट्रक बेचे हायर परचेस पे, और उसमें से एक ट्रक पे तो पूरे पेमेंट हुए बोल के दिया है, बट दो ट्रक पे सिर्फ कैश डाउन और फर्स्ट इंस्टॉलमेंट ही पे हुआ, उसके आगे का इंस्टॉलमेंट पे नहीं हुआ. तो दो ट्रक रीपर्चेस हो गए, तो तीन में से दो ट्रक रीपर्चेस हुए, मतलब ही पार्शियल रीपोजिशन है, ये पार्ट रीपोजिशन है. कोई फर्क नहीं आंसर में, जैसे पहले किया था वैसे ही, सिर्फ यहाँ पे जितने ट्रक रीपर्चेस हो रहे उतने ट्रक का कैलकुलेशन करना पड़ेगा. अकाउंटिंग ट्रीटमेंट रिमेंस सेम. सबसे पहले तो अपने को इंस्टॉलमेंट डिटेल्स ढूंढने पड़ेंगे. यहाँ पे भी बैकवर्ड सॉरी फॉरवर्ड है, नॉट बैकवर्ड, फॉरवर्ड है. तो फॉरवर्ड अपने को स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा, एंड पर ट्रक ही बनाओ स्टेटमेंट. मैं वापस रिपीट कर रहा हूँ, फॉरवर्ड स्टेटमेंट बनाना है और पर ट्रक ही बनाओ, तीनों ट्रक का एक साथ मत बनाओ, पर ट्रक कैलकुलेशन करो. आगे जाके अपन उसको फिर जितने ट्रक का चाहिए उतने ट्रक के लिए अपन कैलकुलेशन अकाउंट में दिखा सकते हैं. ठीक है, लिखो स्टेटमेंट शोइंग इंस्टॉलमेंट डिटेल्स. स्टेटमेंट शोइंग इंस्टॉलमेंट डिटेल्स. बनाओ फॉर्मेट बेटा फॉरवर्ड का. Principal sum outstanding at the beginning.
interest at the rate of 12% per annum. Gross amount. Principal sum outstanding at the end. We will start with cash down. एक काम करो आप ऊपर हेडिंग में ही ना ऐसे लिखो स्टेटमेंट शोइंग इंस्टॉलमेंट डिटेल्स पर ट्रक बोलो प्रिंसिपल सम आउटस्टैंडिंग एट द बिगिनिंग पर ट्रक ही कर रहे हैं अपन कैलकुलेशन 8 लाख इंटरेस्ट इज निल ग्रॉस अमाउंट विल बी 8 लाख कैश डाउन का अमाउंट कितना है 2 लाख So principal sum outstanding at the end will be 6 lakhs. Then there are 3 installments. 6 lakhs interest will be 12%. 12 6 are 72,000. Installment amount will be 2,72,000. Principal sum outstanding at the end will be 4 lakhs. What about second installment? Four lakh forty eight thousand, 2,48,000. Principal sum outstanding at the end 2 lakhs. Two lakh twenty four thousand. Crore total. One 44 interest ka total
एंड इंस्टॉलमेंट का टोटल 944। Then, in the books of Vaidehi, truck account, more than half page lagega, half page mein nahi hoga, more than half page, I said. Deep Motors account, this account again more than half page. Is format ready? Okay, let's start. First entry is going to be for purchase of trucks from Deep Motors on hire purchase. Simple journal entry is trucks account debit to hire vendor account. Here the hire vendor is Deep Motors. Truck account debit side 1119 to
Deep Motors account, bracket rupees 8 lakhs into 3 trucks, 8 lakh rupay ka कैश प्राइस है एक ट्रक का, तीन ट्रक परचेस किए तो 8 लाख इनटू 3 ट्रक्स इट इज 24 लाख। दीप मोटर्स अकाउंट 1119 बाय ट्रक अकाउंट। Now, no need to give the details again. Already in the above account, we have given the details. So, directly 24 lakhs. 24 lakhs. Cash down is paid. 1119. Deep Motors account debit side. To cash oblique bank account, bracket rupees 2 lakhs into 3 trucks, it will be 6 lakhs. यहां तक सबका हो गया? Everybody finished up to this? Yes. अभी मेरे को बताओ, पहला installment तो सारे truck पे हुआ है ना? First installment is paid on all the trucks. आप प्रॉब्लम केयरफुली पढ़ोगे तो तीनों में से तीनों ट्रक पे पहला इंस्टॉलमेंट पे हुआ है पूरा के पूरा। तो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट में जो इंटरेस्ट इंक्लूडेड है वो पहले रिकॉर्ड कर लेते हैं। 31 December 19 बाय इंटरेस्ट अकाउंट। पहले इंस्टॉलमेंट में इंटरेस्ट कितना इंक्लूडेड था देखो, पर ट्रक I think it is 72,000 into 3 trucks. So it will be 2,16,000. It will be 2,16,000. Yes, Dhruv, you can do the calculations directly in the account, but unnecessarily confusion होने के chances ज़्यादा है, तो better है कि अपन वो installment details का statement बना ले। Directly ledger account में भी calculation अपन कर सकते हैं, कोई problem कुछ नहीं है उसमें, कर सकते हैं। लेकिन unnecessarily क्या है, confusion बढ़ाने के बजाय एक statement बना दिया अपना separate, तो better रहता है। Pay the installment, 31st December 19. To cash or bank account, rupees 2,72,000 rupees installment is there per truck into 3 trucks. It will be 8,16,000. Then year ending date is there, so you will be depreciating the trucks. Trucks are to be depreciated at the rate of 20% on WDV basis. Bola hai. 31st December 19. By depreciation 4,80,000, 20% on 24 lakhs.
close the account, get the closing balances. ₹19,20,000 1120 two balance brought down. ₹19,20,000 Deep Motors. Closing balance here is 12 lakhs. ₹11,20 buy balance brought down. ₹12 lakhs. 12 lakhs. अब जो सेकेंड इंस्टॉलमेंट है, अगला इंस्टॉलमेंट प्रॉब्लम बराबर पढ़ो बेटा, सब लोग चाहिए तो वापस एक बार। सिर्फ एक ट्रक पे ही पे हुआ है, बचे हुए दो ट्रक पे वो पे नहीं हुआ है। इंटरेस्ट तो लगेगा ही ना सारे ट्रक्स पे, यूज तो हुए ही ये ट्रक्स, राइट? तो उस दिन तक इंटरेस्ट तो सारे ट्रक्स पे लगेगा। पे कितने पे किया है नहीं किया है वो आगे लेंगे अपन, बट इंटरेस्ट तो पूरे पे चार्ज होगा। क्रेडिट साइड 31 दिसंबर 20 बाय इंटरेस्ट अकाउंट 48,000 रुपीज इंटू थ्री ट्रक्स इट इज 1,44,000 अब सब लोग ध्यान दो, एक ट्रक पे पे हुआ है, दो ट्रक पे पे नहीं हुआ है एंड उस वजह से दो ट्रक रीपजेस हुए हैं। एक ट्रक पे जो पे किया है ना वो अपन बाद में लेते हैं, पहले रीपजेशन कंप्लीट करेंगे अपन। दो ट्रक का रीपजेशन है तो वो कंप्लीट करेंगे। अब ईयर एंडिंग डेट को रीपजेशन है तो तब तक ट्रक यूज तो हुए ही है ना, तो ट्रक पे डिप्रिसिएशन तो आने ही वाला है ईयर एंडिंग डेट तक। तो 31 दिसंबर 20 ट्रक अकाउंट बाय डेप्रिसिएशन कैलकुलेट 19,20,000 इंटू 20% 3,84,000 इट इज 3,84,000 आया सबका। हाँ, अब दो ट्रक रीपजेस करने हैं, दो ट्रक रीपजेस करने हैं। मेरे को बताओ व्हाट इज द अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर एज ऑन द डेट ऑफ रीपजेशन। एज ऑन द डेट ऑफ रीपजेशन व्हाट इज द अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर। 12 लाख रुपए प्रिंसिपल अमाउंट है
and 1,44,000 रुपीज ये इंटरेस्ट है उस दिन तक का. सो व्हाट इज द टोटल अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर? टोटल अमाउंट ड्यू टू हायर वेंडर विल बी 13,44,000, 12 लाख प्लस 1,44,000, बराबर ना? बट ये कितने ट्रक के लिए 13,44,000? 13,44,000 इज फॉर थ्री ट्रक्स, तीन ट्रक के लिए. अपने को तो दो ही ट्रक रिपर्चेस करने हैं और वैल्यूएशन क्लॉज नहीं है, तो दो ट्रक का जो भी अमाउंट ड्यू है उतना अपने को रिपोजिशन वैल्यू लेना पड़ेगा, राइट? तो तीन ट्रक के लिए अगर 13,44,000 है तो दो ट्रक के लिए कितना डिवाइडेड बाय 3 × 2? यस करेक्ट है ध्रुव, इट इज 8,96,000 रुपीज फॉर टू ट्रक्स. दो ट्रक के लिए 8,96,000 रुपीज होते हैं. व्हाट इज द एंट्री फॉर रीपजेशन? वेरी सिंपल एंट्री, हायर वेंडर अकाउंट डेबिट टू ट्रक अकाउंट, दीप मोटर्स अकाउंट डेबिट टू ट्रक अकाउंट. तो दीप मोटर्स डेबिट साइड 31 December 2020 टू ट्रक अकाउंट एंड ब्रैकेट वी विल शो द कैलकुलेशंस. अपन कैलकुलेशंस दिखा देंगे ब्रैकेट में. रुपीज 12 लाख प्लस 1,44,000 डिवाइडेड बाय थ्री ट्रक्स इनटू टू ट्रक्स. रुपीज 12 लाख प्लस 1,44,000 डिवाइडेड बाय थ्री ट्रक्स इनटू टू ट्रक्स. ट्रक्स ट्रक्स कैंसल्ड, राइट? कितना आता है? 8,96,000. गो टू ट्रक अकाउंट. By Deep Motors, bracket, repossession of two trucks, $8,96,000. अब सब लोग स्क्रीन पे देखो बेटा, स्क्रीन पे ओपनिंग WDV ट्रक्स की कितनी थी? 19,20,000. कैलसी पे लो, 19,20,000. साल भर का डिप्रिसिएशन 3,84,000 गया उसमें से, वो लेस कर दो. तो 15,36,000 WDV एट द एंड ऑफ द ईयर आया. 19,20,000 माइनस 3,84,000, सो इट इज 15,36,000. इट इज WDV एट द एंड ऑफ द ईयर बट फॉर थ्री ट्रक्स. अगेन फॉर टू ट्रक्स हाउ मच विल इट बी डिवाइडेड बाय 3 × 2? डिवाइडेड बाय 3 × 2 इट विल बी, बोलो. यस करेक्ट है, 10,24,000. यस श्रवण राइट. जो भी WDV अभी एट द एंड ऑफ द ईयर आ रहा है रिपोजेशन के पहले, वो तीन ट्रक का है. तो दो ट्रक का कितना? इस 10,24,000 जबकि रिपोजेशन हुआ है 8,96,000 में. तो 8,96,000 में अगर रिपोजेशन हुआ है तो 1,28,000 का लॉस ऑन रिपोजेशन होता है, which we need to record. बराबर.
लेकिन ये कैलकुलेशन सिर्फ ऐसे ओरली करके बता के नहीं चलेंगे ना, बाद में जब आप सेल्फ स्टडी करोगे तो उस टाइम पे याद भी तो आना चाहिए क्या किया था सर ने। तो एक छोटा सा वर्किंग नोट बनाएंगे अपन यहाँ पे, अ स्मॉल वर्किंग नोट। असर्टेनमेंट ऑफ लॉस ऑन रिपजेशन, राइट हैंड साइड कॉर्नर रुपीज, बुक वैल्यू ऑफ ट्रक्स रिपजेस्ट, बुक वैल्यू ऑफ ट्रक्स रिपजेस्ट, शो द कैलकुलेशन नेक्स्ट लाइन, रुपीज 19,20,000 माइनस 19,20,000 उनका ओपनिंग WDV था, फॉर द ईयर डेप्रिसिएशन 3,84,000, बट दिस इज इन रिस्पेक्ट ऑफ थ्री ट्रक्स, ये तीन ट्रक का था। सो व्हाट विल बी द प्रोपोर्शनेट बुक वैल्यू ऑफ टू ट्रक्स, इट विल बी 10,24,000। लेस रिपजेशन वैल्यू, वो हमने ऊपर ही ढूंढ लिया रिपजेशन वैल्यू, तो ₹8,96,000। Therefore, loss on repossession. Therefore, loss on repossession it will be 1,28,000. Go to truck account by profit and loss account. Bracket loss on repossession. One lakh twenty-eight thousand. अब जाके रिपजेशन कंप्लीट हुआ, बट रिपजेशन पार्शियल था, तो बचे हुए एक ट्रक का पेमेंट हुआ है बोल के दिया है प्रॉब्लम में, तो एक ट्रक का पेमेंट करेंगे ना अपन। अब 31 December 20, दीप मोटर्स अकाउंट डेबिट साइड टू कैश और बैंक अकाउंट, ब्रैकेट कितना था ये इंस्टॉलमेंट, 2,48,000 इंटू वन ट्रक, क्लियरली लिखो, 2,48,000 इंटू वन ट्रक, ये इंस्टॉलमेंट 2,48,000 का था और एक ही ट्रक पे हुआ है, चलो ये साल कंप्लीट हुआ, क्लोज करके रीओपन करो अकाउंट्स, और एक साल है क्या, तो और एक इंस्टॉलमेंट है बचे हुए ट्रक पे। टू बैलेंस कैरिड डाउन,
बराबर एक ट्रक का वैल्यू बच जाएगा आखिरी इंस्टॉलमेंट का, 2 लाख रुपए। वन वन ट्वेंटी वन, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 2 लाख्स, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 2 लाख्स। ट्रक अकाउंट भी क्लोज करो, डिप्रिसिएशन तो ऑलरेडी ले चुके अपन। बाय बैलेंस कैरी डाउन, बोलो बेटा कितना आता है, थोड़ा फटाफट कैलकुलेशन करो, टाइम खत्म हो चुका है। फाइव लैक्स 12,000। वन वन ट्वेंटी वन, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 5,12,000। अब एक ट्रक का बचा हुआ है, एक ट्रक का सिर्फ इंटरेस्ट और इंस्टॉलमेंट पे कर दो लास्ट वाला। 31 दिसंबर 21 बाय इंटरेस्ट, व्हाट इज द लास्ट इंस्टॉलमेंट इंटरेस्ट अमाउंट, इंटरेस्ट की अमाउंट कितनी है, 24,000 इंटू वन ट्रक, एंड पे दिस इंस्टॉलमेंट 31 दिसंबर 21। दिस इज पेड, एक इंस्टॉलमेंट का, एक ट्रक का पे किया है, टू कैश और बैंक अकाउंट, इंस्टॉलमेंट अमाउंट इज 2,24,000 इनटू वन ट्रक, दिस अकाउंट विल टैली। Now there will be no balance in this account because complete ho gaya HP agreement period. Dhruv, it depends on what wording is used in the problem. Deep Motors account to tally ho gaya, truck account mein sirf depreciation le lo, ek truck ka bolto jo bhi value bachi hai uska. बाय डेप्रिसिएशन, बोलो बेटा, इज इट 1,02,400? बाय बैलेंस कैरी डाउन, फोर लैक्स 9,600, फोर लैक 9,600। बेटा एक ही सम होमवर्क दिया हुआ है मैंने आपको आज, वो सॉल्व करो, कल के होमवर्क का सॉल्यूशन और आज जो होमवर्क दिया उसका सॉल्यूशन दोनों में कल चेक कराता हूँ। ओके, वी विल कंटिन्यू आवर डिस्कशन इन नेक्स्ट लेक्चर, टाइम इज ओवर, सी यू टुमारो, थैंक यू गाइज, बाय, टेक केयर।